विभिन्न स्थान में पुलिस तनाघना चढ़ाऊ संबलपुर पुलिस चढ़ाऊ कर 10,800 बोतल कफ सिरप जबत कर संपृक्त 26 जन कफ सिरप बेपारी को भी गिरफ्त कर पुलिस। होली और निर्वाचन पर निशा कफ सिरप संबलपुर सहर को अणा तेज पुलिस विशेष सूत्र खबर पाई सदर थाना अंचल में चढ़ाऊ कर कफ सिरप सह एक ट्रक जबत कर 26 एक्यूज आम अरेस्ट करूँ 45 पैकेट आम कफ सिरप से सीज भीतर पाखापाखि 10,800 बोतल आम सीज करूँ 11टा मोबाइल फोन सीज 6 व्हीकल सीज भीतर गोटे ट्रक गोटे बोलेरो 2टा ऑटो रिक्शा गोटे स्कूटी 1 बुलेट 21,020 टंका सीज गोटे पॉकेट डायरी सीज आम समस्त नेटवर्क को जाना पड़े